हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे चैनल साइबर एजुकेशन में। फ्रेंड, आज की इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं रेलवे में एक आई नई बम्पर भर्ती 2019 के बारे में। जी हाँ फ्रेंड दोस्तों, 4103 पदों पर बम्पर भर्ती आ चुकी है रेलवे में। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में ऑफिशियल नोटिफिकेशन के जरिए हम लोग सारी जानकारी देखेंगे। कौन कौन से छात्र छात्राएं इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगा गया है और कैसे हमको फॉर्म को फिलअप करना होगा, सारी प्रक्रिया मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। फ्रेंड, इस वैकेंसी की सबसे बड़ी बात यह है कि आपका कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा, कोई भी आपका इंटरव्यू नहीं होने वाला है, डायरेक्ट आपका सिलेक्शन हो जाएगा मेरिट बेसिस पर। तो चलिए पूरी जानकारी लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं फ्रेंड, अगर आप हमारे चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल घंटे को नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिएगा, क्योंकि फ्रेंड गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड पल पल की खबर इस चैनल पर हम सबसे पहले लेकर आते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ से देख सकते हैं मैंने इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन कर रखा है। सबसे पहले फ्रेंड यहाँ देखिए मेंशन किया गया है साउथ सेंट्रल रेलवेज, यानी फ्रेंड जो वैकेंसी आई हुई साउथ सेंट्रल रेलवेज की तरफ से आई हुई है। और फ्रेंड यहाँ देखिए कुछ इंपोर्टेंट डेट बताए गए हैं जो आपको बहुत ही ध्यान देने की जरूरत है। सबसे पहले फ्रेंड यहाँ देखिए मेंशन किया है ओपनिंग डेट टाइम ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, यानी कब से फॉर्म स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे देखिए टाइम मेंशन किया गया, डेट मेंशन किया गया 9/11/2019, यानी कि 9 नवंबर से ही फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। वहीं क्लोजिंग डेट की बात करते हैं, यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है 8/12/2019, यानी कि 8 दिसंबर तक आप इस फॉर्म को ऑनलाइन के माध्यम से अप्लाई कर सकते हैं। टोटल पोस्ट की बात करें तो आपको 4103 पोस्ट मिल जाएंगे जो आपको अप्रेंटिसशिप के तहत आई हुई है। और फ्रेंड यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया नेम ऑफ द यूनिट, यानी कि आपको अलग अलग यूनिट की तरफ से आई हुई है ये पोस्ट। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सारी यूनिट देखने को आपको मिल जाएंगी। और फ्रेंड यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया सारे वैकेंसी के बारे में कि आपको किस स्टेट के लिए कौन सी वैकेंसी आपको मिल जाएगी। तो फ्रेंड सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जो कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं, सबसे पहले आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन में कम से कम आपको मैट्रिक पास होना चाहिए, और मैट्रिक पास के साथ साथ आपको आईटीआई भी होनी चाहिए। यानी कि अगर आप मैट्रिक पास है और साथ में आपका आईटीआई है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए आपको बहुत सारे ट्रेड देखने को मिल जाएगा, 12 ट्रेड है, तो आप इसमें से कोई भी ट्रेड कर चुके हैं तो बिल्कुल आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर देखने में आपको कैटेगरी वाइज और यहाँ पे ट्रेड वाइज आपको बहुत सारी वैकेंसी देखने को मिल जाएगी। तो आप जिस ट्रेड में अप्लाई करना चाहते हैं, जिस ट्रेड का आपका क्वालिफिकेशन है, जिस ट्रेड में आप क्वालिफाई कर चुके हैं, उस ट्रेड में आप फॉर्म को फिलअप करके ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब फ्रेंड यहाँ देखिए नीचे सारी जानकारी मेंशन की गई इस वैकेंसी के बारे में कि आपको क्या क्या इसमें देखने को मिल जाएगा, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना होगा। यहाँ पर देखिए सबसे पहले मेंशन किया गया एलिजिबिलिटी कंडीशन के बारे में कि आपको फॉर्म भरने से पहले आपको इन कंडीशन को पार करना होगा। तो सबसे पहले हम लोग एज लिमिट की बात करें तो आपको मेंशन किया गया कम से कम आपको 15 वर्ष उम्र होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 24 ईयर्स, यानी कि 15 और 24 वर्ष के बीच आपका एज है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और जो आपका एज कैलकुलेट किया जाएगा 8/12/2019, यानी कि 8 दिसंबर 2019 के अनुसार कैलकुलेट किया जाएगा। और फिर हम देखिए मेंशन किया गया SC/ST OBC अबर एज लिमिट रिलेशनशिप बाई 5 years in the case of SC/ST application, in 3 years in the case of OBC application, यानी फिर हम मेंशन किया है कि SC/ST कैंडिडेट के लिए आपको 5 वर्ष का छूट दिया जाएगा, वहीं OBC की बात करते हैं आपको 3 वर्ष का छूट दिए जाएंगे। अब देखिए आपको यहाँ पे PW कैंडिडेट के लिए मेंशन किया गया कि आपको 10 वर्ष का छूट दिया जाएगा, या फिर एक सर्विसमैन के लिए भी आपको यहाँ पे 10 वर्ष का छूट मिल जाएगा। और फिर यहाँ देखिए आपको एज कैलकुलेट करने में अगर दिक्कत आती है तो यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया साफ तौर पर कि आप जिन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, सबसे पहले आप अपना डेट ऑफ बर्थ चेक कर सकते हैं। कैसे चेक कर सकते हैं हम देखिए मेंशन किया है, जैसे ही हम लोग SC/ST कैंडिडेट से कोई बिलोंग करता है और वो जानना चाहता है कि हम अपना फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं, तो सबसे पहले आप अपने यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ कैलकुलेट कीजिए। जैसे कि 9/12/1990 से लेकर 8/12/2004 के बीच जिन कैंडिडेट का जन्मतिथि है SC/ST कैंडिडेट वाले को, तो वो बिल्कुल इस फॉर्म को ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो ऐसे ही आप जिस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, सबसे पहले आप इन दोनों जो डेट ऑफ बर्थ दिए गए इसको आप मिला लीजिए। अगर आपका जो डेट ऑफ बर्थ दिया गया इनके अंदर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो बिल्कुल आप इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। फ्रेंड मैंने आपको अच्छी तरह से समझा दिया, मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे। अब फ्रेंड यहाँ देखिए मेंशन किया गया एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, तो हम देखिए साफ मेंशन किया है कि आपको कम से कम मैट्रिक पास होना चाहिए, यानी कि 10th पास होना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ इसमें मेंशन किया है कि आपको 50% यानी 50% मार्क्स होनी चाहिए मैट्रिक में, और साथ ही साथ आपको आईटीआई होनी चाहिए किसी भी
ट्रेड से एनसीवीटी से किए हो या एसीवीटी से किए हो, आपको आईटीआई होनी चाहिए, तब आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब फ्रेंड यहाँ देखिए आपको हर कैटेगरी के लिए, हर ट्रेड के लिए आपको अलग अलग पोस्ट दिखाए गए हैं और इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करते हैं हम देखिए मेंशन किया है कि आपको मैट्रिक के साथ साथ आपको 50% होनी चाहिए और जो भी आपका ट्रेड है उस ट्रेड के माध्यम से आप अप्लाई कर सकते हैं। आप बहुत सारे ट्रेड देखने को मिल जाएंगे। तो फ्रेंड अब ये बात करते हैं हम कुछ और इसके बारे में, पेमेंट और फी के बारे में कि आपको कितना चार्ज करना देना पड़ेगा, पेमेंट देना पड़ेगा एप्लीकेशन फी का। तो आपको जनरल ओबीसी के लिए आपको 100 रुपये चार्ज देने होंगे। वहीं एसी एसटी कैंडिडेट की बात करें तो बिल्कुल फॉर्म फीस फ्री है, आप फ्री में इस आवेदन को भर पाएंगे। अब देखिए फ्रेंड आपको यहाँ पे मेंशन किया गया मेडिकल फिटनेस एंड फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में कि आपको क्या क्या करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देख पाएंगे कुछ ज़्यादा इसमें जानकारी दी नहीं गई है, तो आप अपने फॉर्म भरने की बातों को फोकस करें, इसमें कोई ज़्यादा देने की जरूरत नहीं है। अब फ्रेंड यहाँ देखिए मेंशन किया गया हाउ टू अप्लाई, यानी कि हम इस फॉर्म को कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप सबसे पहले इसको ऑफिशियल साइट पर विजिट कीजिए। यहाँ पर देख सकते हैं इसका ऑफिशियल साइट बताया गया है, इसको ऑफिशियल साइट पर विजिट करके आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। फ्रेंड हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि इस फॉर्म को कैसे फिलअप करें। अगर आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं कि फॉर्म को कैसे फिलअप करना है तो वीडियो के नीचे जरूर कमेंट करें। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको एक और वीडियो लेकर दूं जिसमें आपको सारी जानकारी हम देख लें कि कैसे फॉर्म को फिलअप करना है। तो फ्रेंड इस वीडियो के माध्यम से हमने ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से सारी जानकारी देख ली है। इस नोटिफिकेशन के मुताबिक कौन कौन से छात्र फॉर्म भर सकते हैं और क्या एलिजिबिलिटी कैटेगरी मांगी गई है। इस वीडियो से संबंधित कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट हो, नीचे वीडियो के नीचे जरूर कमेंट करें। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपका कमेंट का आंसर दे पाऊँ। तो फ्रेंड मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।